हेलो गाइस, मैंने अभी ऑर्डर किया था मीशो से फुल टी शर्ट। देख सकते हो मेरे पास एक्चुअली फाइनली पहुंच गया है। अभी आपके सामने मैं आपको इस अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा। देख सकते हो मैं इसको अभी अनबॉक्सिंग कर रहा हूं। देख लीजिए गाइस। ओके ना, अगर अच्छा लगा तो आप भी बाय कर सकते हो। देख सकते हो मैं इसको ओपनिंग किया हूँ। अभी उसका एक पन्ने तो हटा लिया। अब देख सकते हो दूसरा पन्नी बाकी है। देखते हैं कैसा है इसका टी शर्ट। ओके ना, देख लीजिए गाइस, ऐसा कुछ कपड़ा है। कपड़ा तो ठीक ठाक लगता है। उसके बाद कलर भी सेम आया है, लेकिन देख सकते हो ऐसे दिख रहा है।